अपने जीवन में 5 करोड़ 35 लाख रुपए बचा सकते हैं। बस एक चम्मच को गैस पर हल्का सा गर्म कर लो। अब गैस बंद करके उस गर्म चम्मच में डालो थोड़ा सा शहद, एक चुटकी काली मिर्च और एक चुटकी नमक। सभी को मिक्स करके अब इस गुनगुने मिश्रण को धीरे धीरे चाट लो। आपके पुराने से पुराने सर्दी, खांसी, छींक और गले का दर्द सब छूमंतर हो जाएगा। और ध्यान रहे, इसे लेने के बाद पानी बिल्कुल मत पीना। ये नुस्खा इतना असरदार है कि आपको दवा की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ऐसे ही हेल्दी टिप्स के लिए हमें फॉलो करें।